हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। मैं आदिल। दोस्तों, इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि आपके मोबाइल में किसी का फ़ोन आता है या मैसेज आता है तो आपके मोबाइल में बेल सेट नहीं है या आपको पसंद नहीं आ रही है या आपके मोबाइल में आवाज़ ही नहीं आ रही है, यानी सेटिंग में से बंद करी हुई है किसी ने या आपसे बेध्यानी में हो गई है, तो वो सेटिंग के बारे में मैं आपको बताऊंगा। हमें करना ये अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको करना ये है, यहाँ से आपके मोबाइल का यानी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, किसी का फ़ोन आ रहा है या मैसेज आ रहा है, तो आपको यहाँ से फुल कर लेने हैं ये सब। आप जैसे ही करेंगे आपके मोबाइल में आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। यहाँ से आपका कुछ भी ऑफ है, यहाँ से ऑन कर लेना है। जैसे आप करेंगे आपके मोबाइल की आवाज़ सेट हो जाएगी, यानी आपका मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है या किसी का फ़ोन आता है आपको पता ही नहीं चलता है, तो आपको यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा रहना है। आप जैसे आप फुल करेंगे आपका वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा और आपका मोबाइल सेट हो जाएगा। और मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला था। इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।